আসাম ডাউনটাউন ইউনিভার্সিটির পক্ষ থেকে আজ রাতের একটি বিলাসবহুল হোটেলে একদিনের কর্মশালার আয়োজন করা হয় এই কর্মশালায় ছাত্রছাত্রীদের মধ্যে বিভিন্ন বিষয় নিয়ে আলোচনা হয় তবে এই আলোচনা ছিল খুবই গুরুত্বপূর্ণ কারণ ভবিষ্যতে তারা কি করবে তাদের কি করা উচিত সবটা বিষয় নিয়ে কিন্তু আলোচনা হয় বিদ্যালয় স্তরে পড়ুয়াদের নিয়ে একদিনের এই কর্মশালাটি অনুষ্ঠিত হয়েছে আগরতলার এই বিলাসবহুল डाउनटाउन यूनिवर्सिटी कोतृप की वक्त सर तो ये आज हम लोग अगरतला में आसाम डाउनटाउन यूनिवर्सिटी की तरफ से कैंपस टू तो कॉर्पोरेट बोल के एक इवेंट ऑर्गेनाइज हो रहा है इसका मेन जो मोटो है ये जो हम लोग का अपकमिंग जेनरेशन है स्टूडेंट्स है ट स्टैंडर्ड का है ट्वेल्व स्टैंडर्ड का है और जो लोग सोच रहे हैं कि दे विल बी गोइंग फॉर हायर एजुकेशन तो उन लोगों को एक अवेयरनेस देने के लिए प्रोग्राम है कि किस तरह से आजकल का जो इंजीनियरिंग मैनेजमेंट का जो और दूसरे सब्जेक्ट का जो भी एजुकेशन है वो हाउ द ट्रेंड इज चेंजिंग और वाई द कॉरपोरेट नॉलेज इज इम्पॉर्टेंट टू वी तो जो भी अब लोग हम लोग सीखेंगे तो उसमें कॉर्पोरेट का एक्सपोजर और किस तरह से जो थ्योरी हम लोग सीखते हैं क्लासरूम में उसका किस तरह से एप्लीकेशन ज़रूरी है उसके बारे में अवेयरस दिया जाएगा एंड इसमें हम लोग जो अलग अलग इंस्टीट्यूट से स्टूडेंट्स लोग आए हैं तो अराउंड थ्री हंड्रेड स्टूडेंट्स आर पार्टिसिपेटिंग टू एंड फ्रॉम असाम डाउन टाउन यूनिवर्सिटी प्रोफेसर सर डेयर ऑर्गेनाइजर सर डेयर एंड वी होप दैट दिस पर्टिकुलर इवेंट जो हम लोग इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं इसका एक बहुत फ़ायदा मिलेगा स्टूडेंट्स को क्योंकि वो लोग आगे का क्या करियर वो लोग सिलेक्ट करेंगे किस कोर्स uh, को वो लोग पढ़ेंगे और किस तरह से वो लोग आगे का जो आप, अपना करियर है किस तरह से वो लोग लेंगे उसके बारे में डिसीजन लेने में उन लोगों का बहुत ईजी रहेगा सो दैट इज़ वाट वी एक्सपेक्ट एंड आई थिंक इज वेरी बेनिफिशियल मूवमेंट been for তাদের এই বক্তব্য আগামী দিনে ছাত্রছাত্রীরা কোন দিশায় যাবে এবং বিভিন্ন বিষয়ে অ্যাওয়ারনেস দেওয়ার জন্যই কিন্তু এই ধরনের কর্মশালার আয়োজন করা হয়েছে এবং প্রত্যেক বাড়ি আসাম টাউন ইউনিভার্সিটি এ ধরনের কর্মশালা করে থাকে ছাত্রছাত্রীদের উৎসাহে এবছরও কিন্তু দ্বারা করলেন। নিয়ে নেছি ছাত্রটিবি গগন বিরতি সঙ্গে থাকুন